यहाँ से बहुत अच्छे टॉयज़ मिलते हैं, तो मैं आज यहाँ से टॉयज़ लेने आया हूँ। ये सबसे बड़ी दुकान है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटा। अंकल, आज मैं अपने लिए टॉयज़ लेने आया हूँ, तो आपके पास मेरे लिए क्या टॉयज़ है? बेटा आपके लिए काफ़ी टॉयज़ हैं, गाड़ियाँ भी मिल जाएंगी आपको, बाइक्स भी। जैसे मैं आपको ये बाइक एक दिखा देता हूँ। ये अब आपका ड्यूल मोटर में है, ठीक है। ये की स्टार्ट है, इसमें आपका USB भी लग जाएगा, ऑक्स भी लग जाएगी, ठीक है। इसे यहाँ से फॉरवर्ड करेंगे, ये एक्सीलरेटर प्रेस करेंगे, आगे जाएगी, और बैक करेंगे, बैक आएगी। इसमें डिफरेंट पिन वगैरह भी होंगी आपकी काफ़ी किस्म की, और इस पे आप बैठ के भी बेशक ऑपरेट कर सकते हो, ठीक है। तरीकेकार आपको बता दिया, आप इसे बैठ के चलाओ। फिर उसके बाद आपको इससे बिग साइज चाहिए तो बिग साइज भी दिखाता हूँ, ठीक है। ये आपका भी वेट इजीली यूज़ करेगा। ओके हो गया बेटा। इसी तरह एक स्टेप पीछे और करेंगे आप बटन को, ये पीछे आएगा, ठीक है। और इसकी टाइमिंग जो सी है वो 3 घंटे कंटिन्यूस है, ताइवान मेड में है आपका, ठीक हो गया बेटा। इसके अलावा भी आपको मैं दिखाता हूँ। ये आप मुझे बाइक दिखा सकते हैं, बहुत अच्छी लग रही है। जी जी, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये निंजा बाइक है, इसमें आपकी रेस की साउंड भी है, मीटर वगैरह भी चलेगा, और व्हील लाइट्स में है। ये डबल फ्रेम में है, ताइवान मेड है आपका, काफ़ी हैवी ड्यूटी है। अगर इसमें कोई और कलर लेने हो तो वो मिल जाएंगे? जी जी बेटा, काफ़ी कलर मिल जाएंगे आपको इसमें। जैसे कि आपको ये मैं दिखाए, तो ये अब आपका की स्टार्ट है जी, ठीक है। इसमें आप ये देखो RPM मीटर भी चलेगा, ठीक है। बैटरी शोमेंट भी है, USB ऑक्स। जैसे ही आप रेस दोगे ये मीटर भी ऑपरेट होगा, और ओरिजिनल बाइक की साउंड भी आएगी इसमें, ठीक है। इसको अगर आप कितने ईयर्स के बच्चे बैठ सकते हैं इस पे बेटा, आप बेशक 15 ईयर्स तक यूज़ करें, कोई इशू नहीं है। इसमें आप 2 बाइक इकट्ठे भी बैठ के यूज़ कर सकते हो। वेट लिमिट का इशू नहीं है, 200 kg तक ये बेटा वेट होता है, ठीक है। इसके व्हील में भी लाइट्स है, इसी तरह ये बैक है, जब आप ट्रेन होगी तो ये स्पोर्टिंग व्हील उतर भी जाएंगे, ये 2 व्हील बाइक भी बन जाएगा। वेट लिमिट का बिल्कुल इसमें इशू नहीं है, ठीक है। व्हील लाइट्स भी है, बहुत प्यारी दी गई है। ठीक, तो मेरे अच्छे से डिस्काउंट में मुझे अच्छी सी प्राइस बता दें बेटा। आप जितना अच्छे से हो ना, आप क्यूट हो, आपके लिए स्पेशल। वैसे हमारा इसका रेट है 26,500, इसमें भी आपको 10% डिस्काउंट दे दूँगा स्पेशल, ठीक है। इस गाड़ी के कितने फंक्शन है, क्या फंक्शन? ये बेटा आपकी रिमोट से भी चलेगी, एक्सीलरेटर से भी, ड्यूल बैटरी है, 4 मोटर के अंदर है, ठीक है। इसमें फ्रंट बैक दोनों शॉक्स वगैरह भी हैं, USB पोर्ट, ऑक्स, सारे फंक्शन आ जाएंगे इसमें आपको। इसी तरह ये वाली भी मिल जाएगी 3 मोटर में, ड्यूल बैटरी, पूरी मल्टी कलर की लाइट्स होती हैं इसमें, मेटल जैक में है, ताइवान मेड है, ठीक है जी। इसी तरह आपको इससे भी बड़े साइज दिखाता हूँ। जैसे अब ये चीज़ है, इसमें अब आपके डोर्स भी ऊपर की तरफ ओपन होंगे, रिमोट एक्सीलरेटर दोनों से है, स्मोक भी है साथ इसमें, ठीक है जी। ये अब काफ़ी बड़ा साइज है जी, ठीक है। इसी तरह इसमें आपका ये BMW है, ठीक है। ये वाली अब आपको 4 मोटर में, ड्यूल बैटरी, ठीक है, मेटल जैक में है। ये वाली वैसे है 23,500 की, पर इसमें भी आपको मैं 10% स्पेशल डिस्काउंट दूंगा, ठीक है जी। बगैर इसमें आप जैसे जीप भी देख सकते हो, हमारे पास ये जीप वगैरह भी होती हैं काफ़ी। नहीं, मुझे बड़ी कार चाहिए, बड़े साइज की जीप चाहिए जी, बड़े साइज। चले मैं आपको आई दिखाता हूँ वो भी जीप। देख लो बेटा, जैसे कि अब ये प्राडो है, 6 मोटर में है, ये भी आपकी रिमोट एक्सीलरेटर दोनों से है, ठीक है। ये 37,000 की है, 10% इसमें आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अंदर कोई और कलर चाहिए? कलर इसमें आपको मिल जाएगा, वाइट कलर भी आता है इसमें, और रेड कलर भी आता है, कलर अवेलेबल है, ठीक है। इसी तरह आपको एक ये जीप मिल जाएगी, फाइबर बॉडी है, 4 मोटर में, ठीक है। इसमें भी आप इजीली बैठ के यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिर एक ये वाली है, ये आप 4 मोटर फाइबर बॉडी है, फुल मेटल जैक है, ये 29,000 की है, ताइवान मेड में है, 10% आपको इसमें भी डिस्काउंट दूंगा मैं, अगर आपको ये पसंद आ रही है तो, ठीक है जी। फिर एक इसी में ये मल्टी लाइट्स में आपको 3D मिल जाएगी, उसी का ही दूसरा जीप का मॉडल है, उसी का ही दूसरा डिज़ाइन है आपका, ठीक। इससे भी बड़ी गाड़ी चाहिए जी? इससे भी बड़ी चाहिए, बिल्कुल ज़रूर मिलेगी। ये लो बेटा, बहुत बड़ा साइज चाहिए तो आप ये देख लो, फाइबर बॉडी है, 6 मोटर में है, ये आप 2 भाई भी इकट्ठे बैठ के यूज़ कर सकते हो, 200 kg तक वेट अलाउ हुआ है। ये वैसे मैं आपको उतार के चेक कराता हूँ, इसके फीचर भी चेक करवा देता हूँ, ठीक है जी। अंकल, ये वाली गाड़ी मुझे दिखा दें? जी जी बेटा, क्यों नहीं, ये काफ़ी लार्ज साइज है आपका, 6 मोटर में है, ये आपकी डोर्स ओपन भी है, रिमोट एक्सीलरेटर दोनों से है। इसको आपको मैं ऑपरेट करके चेक भी करवा दूँ, काफ़ी जी, चेक करवा दें। थोड़ा सा आप आगे आ जाए यहाँ पे। अब ये देखें, इसके मैं आपको फंक्शन भी चेक करा देता हूँ। पूरा ये टच पैनल है, इसमें आपके ये दोनों डोर्स वगैरह भी ओपन होंगे, ठीक है। इसमें आप पीछे से ये डिग्गी भी ओपन कर सकते हैं इसकी, फ्रंट
फुल शॉकर है बेटा, क्या आप बैठ के चेक करना चाहो कर लें, कोई इशू नहीं। इसमें आपका ये पूरा टच पैनल है, ये रिमोट से भी चलेगी, एक्सीलेटर से भी चलेगी, ठीक है। इसका ये आपका गियर सिस्टम है, इसे आप प्रेस करें एक्सीलेटर को, पाँव में एक्सीलेटर है आपके, बिल्कुल काफ़ी पावरफुल चीज़ है। इसी तरह आप रिवर्स करेंगे, ये रिवर्स भी आएगा, रिमोट एक्सीलेटर दोनों से है, ताइवान मेड में है, रफ एंड टफ चीज़ है, जिस तरह मर्जी आप यूज़ करोगे। अंकल इसकी प्राइस क्या हो जाएगी? ये बेटा 39,000 का है, इसमें भी आपको स्पेशली 10% डिस्काउंट देंगे। पर मुझे भी इससे बड़ी गाड़ी चाहिए क्योंकि ना इसमें बेटा ये है तो काफ़ी लार्ज साइज़ है, पर हम स्पेशल मंगवाए हैं एक्स्ट्रा लार्ज साइज़, आप उसे मिनी मेरान कह सकते हो। आपको मैं वो भी जीप सिखाता हूँ। अंकल ये तो बहुत बड़े साइज है। जी बेटा यही आपको बताया था कि ये बिल्कुल मिनी मेरान है, इसमें आप जैसे 2 भाई भी आ जाएंगे इकट्ठे, ठीक है। ये इसमें वैसे आपको दिखा दूं कि नीचे फुल मेटल सपोर्ट है, काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाई गई है, ताइवान मेड्स हैं, काफ़ी हैवी मोटर्स में आएंगी आपकी 12 वोल्ट। इसमें आपको एक ये मॉडल भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, और इस मॉडल में भी आपका फुल मेटल सपोर्ट नीचे से दिया गया है, वो बहुत हैवी ड्यूटी मोटर्स लगाई गई हैं। इसमें रबड़ ग्रिप है, फाइबर व्हील से आप आउटडोर भी इजीली यूज़ कर सकते हो इनको, ठीक है। ठीक है। बकाया इसमें आपके ये 2 बच्चे आप आराम सुकून से बैठ सकते हो, 1 साइड स्टीयरिंग है, USB ऑक्स, ब्लूटूथ, FM, डिफरेंट ट्यून्स, फ्लैशर्स, सब फीचर्स हैं, लाइट्स ऑन ऑफ। देख सकता हूँ? जी जी बेटा क्यों नहीं, आप आएँ चलाएं इसे, जोर से चलानी है आप चलाएं, डोर ओपन कर लें। ये आपकी रिमोट से भी चलेगी, एक्सीलेटर से भी चलेगी, और देखो इसमें आप कितने कंफर्टेबल आ रहे हैं, बिल्कुल इजी, ठीक है। ये पाँव में आपका एक्सीलेटर है, टच पैनल प्रेस करके बहुत पावरफुल चीज़ है। इसी तरह आपकी ये रिवर्स भी आएगी, आप 2 भी भाई इजीली इकट्ठे बैठ के यूज़ कर सकते हो। बल्कि आप बैक भी देख सकते हो, बहुत प्यारी मल्टी लाइट दी गई है इसकी बैक पे, बहुत पावरफुल है, और स्पीड भी कंट्रोल कर सकते हो, इससे स्लो भी कर सकते हो स्पीड आप, और हाई भी कर सकते हो। तो काफ़ी हाइटेड जीप है ये, आप आउटडोर इजीली यूज़ कर लो, ये सबसे लार्ज साइज है, आप इसको मिनी मेरान कह सकते हो, ठीक है। ये गाड़ी मुझे बहुत पसंद आ गई, इसकी फाइनल कितनी प्राइस हो जाएगी? ये बेटा वैसे है तो 52,000 की है, इसमें भी आपको 10% स्पेशल डिस्काउंट दे दूंगा। ठीक है अंकल, आप मेरे घर ये गाड़ी मेरे घर पहुंचा सकते हैं? जी जी बेटा क्यों नहीं, आपके हाउस में पहुंच जाएगी आराम से, फ्री डिलीवरी है। अव्वल पे तो हम ऑल पाकिस्तान पूरे में डिलीवर करते हैं, और फ्री डिलीवरी है हमारी तरफ से, आपके चैनल की तरफ से भी फ्री डिलीवरी है। मैंने टॉयज 2 ले लिए हैं बहुत अच्छी प्राइस में, अगर आप भी लेना चाहें तो इनसे रब्ता कर सकते हैं। जी सर, वैसे मैं आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे देता हूँ, व्हाट्सएप नंबर भी है, वो 033351855951। टॉयज सेंटर शॉप का नेम है अर रहमान प्लाजा, गार्डन कॉलेज रोड, चाइना मार्केट, बेसमेंट, रावलपिंडी।